आज हम सबसे सस्ता और सबसे अच्छा i3 थर्ड जनरेशन कंप्यूटर को बिल्ड करेंगे, जिसमें हम ईवीएम का H61 का मदरबोर्ड देंगे। एनवीएवी हार्ड डिस्क का स्लॉट वाला मदरबोर्ड है। साथ में हम 8 GB DDR3 रैम, 256 GB SSD SATA हार्ड डिस्क देंगे। 20 इंच का लैपकेयर का एलईडी मॉनिटर, साथ में यूएसबी कीबोर्ड माउस का कॉम्बो देंगे। सिर्फ और सिर्फ 11,500 रुपये में। तो ये है सबसे सस्ता कंप्यूटर। तो हम इसमें मदरबोर्ड में अब i3 प्रोसेसर लगाएंगे। उसके ऊपर ये कूलिंग फैन लगाएंगे। कूलिंग फैन लगाने के बाद इसमें हम रैम लगाएंगे। ये 4 GB की दो रैम है और ये मदरबोर्ड है। ये मदरबोर्ड ईवीएम का है, H61 एनवीएवी स्लॉट वाला। ये मदरबोर्ड की पैनल है, इसको हम कैबिनेट में लगाएंगे। और ये मदरबोर्ड को हम कैबिनेट में लगाएंगे। उसके बाद अब हम SSD SATA लगाएंगे, ईवीएम की जो वो ईवीएम की है। और यह है सबसे सस्ता और सबसे अच्छा, सिर्फ और सिर्फ 11,500 रुपये में। और ये कंप्यूटर बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस देगा। तो हमारा वीडियो ऐसा ही देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब